क्या आप भी प्री बिल्ड पीसी खरीदने के लिए सोच रहे हो? मेरा आंसर हो कि नहीं, मत खरीदो। हियर आर द फ्यू रीजंस। फर्स्ट रीजन होगा यू विल नॉट हैव ऑप्शंस। जो आपको दिया जाएगा आपको वही खरीदना पड़ेगा। सेकंड रीजन, ऐसा कोई भी कंपोनेंट होगा आपका प्री बिल्ड पीसी में विच इज वेरी एक्सपेंसिव, जिसके वजह से दूसरा कंपोनेंट्स आर कॉम्प्रोमाइज इन नॉट इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी बट इन टर्म्स ऑफ स्पेसिफिकेशन। शायद से आपको ज्यादा जीबी का रैम नहीं मिला होगा या आपको अच्छा मदरबोर्ड नहीं मिला होगा, फ्यूचर अपग्रेड्स के लिए कुछ भी हो सकता है। थर्ड, फ्यूचर में आपको अपग्रेड करने में प्रॉब्लम हो सकता है, जैसे कि आप ग्राफिक कार्ड डालना चाहते हो, वो आपके कैबिनेट में फिट नहीं हो सकता है। आपका वर्क स्टेशन पीसी है, यू विल लुक फॉर एक्सपेंशन स्लॉट्स पर आपके मदरबोर्ड में नहीं है, या आपका मदरबोर्ड ज्यादा फ्रीक्वेंसी का रैम सपोर्ट नहीं करता है। देयर कुड बी एनी रीजन। फोर्थ वुड बी आपको कुछ भी बेच सकता है वो बंदा। फॉर एग्जाम्पल इंटेल में एफ नहीं तो नॉन एफ वाला प्रोसेसर, एएमडी में हो गया आपका एक्स नहीं तो नॉन एक्स वाला प्रोसेसर, ग्राफिक कार्ड में टीआई नॉन टीआई, एएमडी में हो गया एक्सटी या नॉन एक्सटी। मेरा सजेशन यही होगा कि आप रिसर्च कीजिए, उसके बाद खरीदिए। टेक एटलीस्ट 2 months of research. There is no shame in that. नहीं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। I anyways share tips a lot.